ओके सो मैम, गिव अ ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ योरसेल्फ। फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। माई नेम इज राकेश कुमार शर्मा। आई एम बेसिकली फ्रॉम बलिया डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश। कमिंग टू माई फैमिली बैकग्राउंड, माई फादर इज अ गवर्नमेंट एम्प्लॉय इन एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया। माई मदर इज अ होम मेकर। आई हैव वन एल्डर ब्रदर एंड वन एल्डर सिस्टर। कमिंग टू माई एजुकेशन बैकग्राउंड, आई डिड माई बीटेक ग्रेजुएशन इन 2022 इन केमिकल इंजीनियरिंग फ्रॉम डॉक्टर अम्बेडकर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी फॉर हैंडीकैप्स, विच इज एफिलिएटेड टू डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम टेक्निकल यूनिवर्सिटी, लखनऊ, उत्तर प्रदेश। माई एकेडमिक इंटर सब्जेक्ट्स आर हीट ट्रांसफर, फ्लूइड मैकेनिक्स एंड थर्मोडाइनमिक्स। आफ्टर माई बीटेक ग्रेजुएशन इन 2022, आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर गेट एग्जामिनेशन एंड पब्लिक सेक्टर एग्जाम्स। दैट्स ऑल अबाउट मी। थैंक यू मैम। ओके ओके सो राकेश, आफ्टर यू पास्ड आउट इन 2022, यस मैम। सो आफ्टर दैट यू हैव जस्ट बीन प्रिपेयरिंग फॉर गेट फॉर 1 ईयर। Yes, ma'am. I was preparing for the GATE examination and other public sector independent examination also. ओके सो व्हाई आर यू चूजिंग HRRL, नॉट व्हाई नॉट BPCL, व्हाई नॉट HPCL, व्हाई नॉट IOCL? Ma'am, I have applied for the various public sectors, but till now I got an interview call from NPCIL and I didn't make into the selection. And after that, this is my second interview. So I wanted to be the part of the public sector because I believe that India, being a growing economy as we know, and among the top five economy of the world, still requires energy, and energy sector can still play a very crucial role in the growth of the country. So I wanted to contribute in the field of energy sector in public sectors, and which is also my field of education. So that's why I wanted to choose the public sector as my career, and that gives me a part of this. That gives me a very stable work-life balance also. And to be very honest, the salary is also very good in public sectors. So, but how do you think you are suitable for HRRL? Ma'am, I wanted to answer this question on the two aspects, as a professional aspects and as a personal aspects also. So I believe that as a professional aspects, I am as a chemical engineer, I study very well in my technical subjects, and I already said that I have prepared GATE examination very well, and I got rank India rank 353 in this year. So as a professional background, I believe that I fulfill the criteria for choose the HRRL. And as a professional, as a personal person concerned, I am believe that I am dedicated, honest, and punctual person. And I believe that in whichever public sector I will join, that I prove myself as an asset for the organization. So you told me you are from Valia. So can you tell me some what is it famous for? Ma'am, Balia is which is very famous related to the Mangal Pandeji, which is a very associated to the Indian freedom fighter, and also Balia is very famous related to the sage, one of the Bhrigu, which is the very senior disciple of the seven disciples of the Lord Shiva. And in the honor of the Rishi Bhrigu, there was organized every year Mela, which is called Dadri ka Mela, usko kehte hain, jo ki government organization ke dwara, matlab har saal wahan pe organize kiya jata hai. So, what do you know about HRRL? Ma'am, HRRL is basically a company, which is a public sector company, which is a joint venture of Hindustan Petroleum Corporation Limited and Government of Rajasthan, and it is incorporated on 18 September 2013, and it is a mechanical completion ends on the 31st March 2024, and it is formed for the producing the fuels which meets the BS6 specifications, and it has a 9 refinery units and 4 petrochemical units, and it's a very large greenfield projects also,
and highest till date HPCL investment in India. ये राकेश, हु इज द पेट्रोलियम मिनिस्टर इन इंडिया? पेट्रोलियम मिनिस्टर मैम हरदीप सिंह पुराना, हरदीप सिंह पुरी, आई थिंक, आई एम नॉट रिमेम्बरिंग दैट, हु इज द हरदीप सिंह सीएमडी था ऑफ एचआरएल? मैम. सीएमडी इज मुकेश कुमार सुराना, विच इज द हु इज लार्जेस्ट पेट्रोलियम? ऑल्सो, हाँ, यस मैम, मुकेश कुमार सुराना इज ऑल्सो द सीएमडी ऑफ एचपीसीएल एंड ऑल्सो द एचआरएल. ओके. सो हु इज द विच इज द लार्जेस्ट पेट्रोलियम रिफाइनरी इन इंडिया? इन प्राइवेट सेक्टर आई आई थिंक सो रिलायंस रिफाइनरी इज द बिगेस्ट रिफाइनरी, एंड इन पब्लिक सेक्टर एचसीएल इज बिग. रिलायंस रिफाइनरी वेयर? हाँ मैम, जामनगर, रिफाइनरी, रिलायंस रिफाइनरी इज बिगेस्ट. ओके. सो वेयर डू यू सी योरसेल्फ आफ्टर 5 इयर्स इफ वी टेक यू? मैम आई वांटेड टू बी प्रूफ माई सेल्फ एज ए एसेट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन, एंड इन द 5 years आई वांटेड टू लर्न एज मच एज पॉसिबल इन द ऑर्गेनाइजेशन एंड फॉरवर्ड द ऑब्जेक्टिव विजन एंड मिशन ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड वांटेड टू बी द पार्ट ऑफ द कोर टीम मेंबर. No, but where do you see yourself after 5 years? I wanted to see myself as a person which is very dedicated for the organization goals and take forward organization's vision and mission forward, and that's all about it. So राकेश, कमिंग टू योर दिस थिंग फीडबैक, फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी इंट्रोडक्शन में एक्चुअली बीटेक के बारे में बहुत ज्यादा कुछ नहीं है आपने, ठीक है, अपने यू डोंट वांट टू टेल अबाउट योर प्रोजेक्ट, नो मैम अगर पूछा जाएगा तो या बताना नहीं चाहता हो, हूँ, लेकिन अदरवाइज नहीं. लेकिन चाहते नहीं हो बताना, है ना? यस मैम, यस क्या था आपका प्रोजेक्ट? मैम, मेरा प्रोजेक्ट थोड़ा थ्योरेटिकल था, स्टडी ऑफ नेचुरल फाइबर बेस्ड पॉलीमर कंपोजिट्स एंड इट्स एप्लीकेशंस के बेसिस पे था. उसमें ज्यादा हमने प्रैक्टिकल कुछ किया नहीं, तो थ्योरेटिकली मैं बता सकता हूँ. तो वो अगर पूछेंगे कि तुमने क्या ऐसा क्या रोल था तुम्हारा, तो शायद उसका आंसर मैं प्रॉपरली ना दे पाऊँ. ठीक है, तो चलो. वैसे हम लोग ना ज्यादातर पर्सनल इन्फॉर्मेशन नहीं बोलते इसमें देने के लिए, लेकिन आप अगर नहीं बोलोगे तो आपका इंट्रोडक्शन बहुत कम हो जाएगी. आपका बीटेक में और कुछ नहीं है, अवार्ड्स वगैरह या किसी यस चीज मैम, के लिए मेरा मेंबरशिप? एकेडमिक अवार्ड है. मैंने एनपीटीएल में 2 सर्टिफिकेशन कोर्स किया हुआ है, इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग भी की हुई है, 1 month की वोकेशनल ट्रेनिंग मैंने की हुई है. यस उनके मैम, बारे में बता सकते हो? उनके बारे में अगर यस पूछा जाएगा बता, तो मैम, वो बोलो ना फिर उसके अंदर बीटेक में, ठीक है. सर्टिफिकेशन कोर्सेज कौन कौन से किए एनपीटीईएल में? एनपीटीएल मैंने इंट्रोडक्शन टू फ्लूड मैकेनिक्स एंड एडवांस थर्मोडाइनमिक्स में, एडवांस थर्मोडाइनमिक्स में मेरे 83% आए थे और फ्लूड मैकेनिक्स में 67%. हाँ, तो फ्लूइड मैकेनिक्स और एडवांस थर्मोडायनेमिक्स का बोलो उसमें. और वैसे भी तुमने फ्लूइड मैकेनिक्स थर्मोडायनेमिक्स ही ट्रांसफर, ये अपने फेवरेट सब्जेक्ट्स बोले हैं, थर्मल साइड के ही है ना तीनों ही, है ना? यस तो तुमने फेवरेट बोला तो ठीक है, थर्मल साइड का प्रिपेयर कर लो ना. और वैसे भी तुमने सर्टिफिकेशन कोर्सेज किए हैं, सो यू कैन से तो इन मैम उन्होंने दैट. पहले ही रिज्यूमे फिल करवा लिया था अपने फॉर्म में, तो नहीं, वो रिज्यूमे जब, यस मैम, जब जब हम लोग इंट्रोडक्शन देने के लिए बोलते हैं ना, जैसे शुरू में एक तो होता है कैंडिडेट को थोड़ा सा कंफर्टेबल करने के लिए, से आप अपना यस नाम. दूसरी बात होती है आपको उसमें ये बोलना होता है कि हाँ, मतलब समझो यही पूछा जा रहा है आपसे कि हाउ यू आर सुटेबल फॉर द कंपनी. यस सुटेबल, आपको सुटेबिलिटी थ्रू योर इंट्रोडक्शन. करिकुलम, जो भी आपका करिकुलम है, जो भी आपने फॉलो किया है, उससे सुटेबिलिटी दिखानी होती है, ठीक है. आपको अपने पर्सनल इन्फॉर्मेशन की मम्मी क्या करती है, पापा क्या करते हैं, ये सब बताने की जरूरत नहीं होती अंटिल एंड दे आस्क यू, ठीक यस ओके है. मैम, आपको डायरेक्टली मैं अपना नाम बताता हूँ, प्लेस बताता हूँ, उसके बाद सीधा बीटेक हाँ पे जन कर जाता हाँ आई हैव कंप्लीटेड माय बीटेक फ्रॉम सो एंड सो. और बीटेक में आपने क्या क्या किया? एनपीटीईएल के 2 कोर्सेज किए, ठीक है, और जिसमें इसीलिए आपकी ये 2-3 सब्जेक्ट्स आपके फेवरेट हैं, ठीक है. और उसके बाद आपने इंटर्नशिप किए, वो किस फील्ड में की? एनपीटीएल के कोर्सेज इस चीज में किए,
और प्रोजेक्ट के आपने बारे में जो बता सकता हूँ मैम, आई एम कंफर्टेबल आल्सो इन प्रोजेक्ट, बट अगर ज्यादा डीप में पूछेंगे तो हो सकता है कि फंस जाऊँ। भाई वो तो कब तुम्हारा प्रोजेक्ट तो कोविड तो खत्म हो गया था फाइनल ईयर में तो। मैम कोविड उस समय मतलब खत्म हुआ था, लेकिन कॉलेज हमारे बंद थे, चल खुले नहीं नहीं रहे, थे है ना। क्लासेस ओके चलो रन नहीं हो कोई रही बात थी। नहीं। हाँ इसको थोड़ा सा हमें इंट्रोडक्शन पे थोड़ा काम करना पड़ेगा। आपका भी क्या क्या बोले तो एक बार और तैयार करना, फिर देखते हैं कैसे होगी। ठीक है। दूसरा आप 5 ईयर्स बाद कहाँ देखते हो अपने आप को, ये चीज थोड़ी सी अच्छे से प्रिपेयर करो। 5 ईयर्स ठीक है, दैट इज देयर कि आप सबको साथ लेके लग चलना चाहते हो एंड ये वो जो भी है वो तो बोलना ही है, लेकिन कहाँ किस मुकाम पे पहुंचना चाहते हो, आपके मिशन क्या है, आपकी विजन क्या है। ठीक है, व्हाट इज योर विजन, व्हाट इज योर मिशन, ये दो चीजें आपको क्लियर हो, 5 साल बाद 10 साल बाद ये चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। और दूसरा आप सबके नामों में इधर उधर कंफ्यूज कर रहे हो कि कौन उसका MD है, CMD, सबका कोई किसी को कुछ नाम बोल दे रहे हो और कुछ कर दे रहे हो, थोड़ा सा अच्छे से उसको पढ़ो। ठीक मैम है। मुकेश कुमार सुराना ही CMD है, वो मतलब नहीं भाई प्रोनाउंस मुकेश करना चाह कुमार सकते नहीं हैं है, पुष्प कुमार जोशी है CMD। मैम, वो HR डिपार्टमेंट के वो है। मैम HRL का ही तो पूछा था मैंने, HPCL का थोड़ी पूछा था। HR डिपार्टमेंट के वो पुष्प कुमार हैं, पुष्प और कुमार इज मुकेश चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ HRRL। नाउ मैम मेरे पास जो डॉक्यूमेंट मिला था मुझे यूरपीडिया से, उसमें मुकेश कुमार सुराना लिखा हुआ है। अच्छा लिखा है। पुष्प हाँ कुमार जोशी भी हैं, लेकिन वो HR डिपार्टमेंट के डायरेक्टर हैं। अच्छा, मेरे पास जो है, चलो लेट लेट मी कंफर्म, इसको देखते हैं, इसको इसको पढ़ लेते हैं ना, क्योंकि अभी तक तो मुझे सबने पुष्प कुमार जोशी ही आंसर किया और मेरे को ठीक भी था, मेरे पास वही इंफॉर्मेशन थी। ठीक है तो लेट सी, मैं उसके बाद कंफर्म करके आपको मैं मैसेज करती हूँ। ठीक है कंफर्म ओके एंड हरदीप सिंह करूँ। पुरी इज द पेट्रोलियम वो मिनिस्टर। तो हाँ वो तो तुमने बाद में सही कर दिया था, उसको भी खुराना बोल रहे थे पता नहीं, हरदीप सिंह खुराना। तो वो थोड़ा सा अपने ना ये उसको थोड़ा सा ठीक करो चीजों को। ठीक है ओके। कॉन्फिडेंस और थोड़ा सा लेवल देखो मेरा कैसा था, मतलब आंसर करने में ठीक था, आपकी मतलब स्माइलिंग फेस भी था, कोई ऐसा मतलब नॉर्मल जैसा होना चाहिए, और आप आगे देखकर भी बोल रहे थे, तो पोस्चर में और इन सब चीजों में कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, सिर्फ वही थोड़ा सा इन चीजों को थोड़ा सा पढ़ लो, थोड़ा सा पेट्रोलियम इंडस्ट्री के बारे में पढ़ लो ज्यादा, थोड़ा सा जो G20 का पे इंडस्ट्रीज हो रही हैं, या कहाँ आपकी लार्जेस्ट है रिलायंस, वो तो ऐसे आपने सही बोली थी, ऐसे कुछ वो नहीं था, बट फिर भी इनके बारे में और डीप में भी आ सकता है, क्योंकि पेट्रोलियम से रिलेटेड कुछ भी आ सकता है आपको, यस मैम रिफाइनरी से रिलेटेड कुछ भी पूछा जा सकता है, वो चाहे वो वर्ल्ड के बारे में हो चाहे यहाँ के बारे में, क्योंकि कंपेरिजन तो होता ही है ना उसमें। HPCL के लिए भी आपको प्रिपेयर करना है अच्छे से, बिकॉज इसमें HPCL का भी 76% है, तो यस मैम HPCL के लिए भी आपको प्रिपेयर रहना है। ठीक है, और दूसरा व्हाई यू वांट टू ज्वाइन HRRL, इसका थोड़ा सा अच्छे से तैयार कर लो, एग्जैक्टली क्यों ज्वाइन करना चाहते हो। ठीक है, मोस्टली अभी तो HRRL मतलब वो इनकॉर्पोरेट हुआ है, वो अभी मतलब फुली फंक्शनल तो यस नहीं मैम है ना, तो वो ठीक है, एक बार आप लोग ना उसको, आपने आंसर आपका सही है, उसको अच्छे से फ्रेम कर लो बस, कि भी हम लोग मतलब वहां से क्या बोला था आपने उसमें कि क्यों आप HRRL चूज कर रहे हैं। मैम इंडिया के इकोनॉमी से मैंने उसको कनेक्ट किया था, और एनर्जी नीड्स को कनेक्ट किया था, और फिर उसको फिर पब्लिक सेक्टर में कनेक्ट करके फिर ऐसा बताया कि एनर्जी की नीड है, पब्लिक सेक्टर रोल प्ले कर सकते हैं उसमें, और मैं इसलिए ज्वाइन करना चाहता हूँ क्योंकि ये मेरे ऐसा सब्जेक्ट के फील्ड से रिलेटेड है, और इसमें मैं कंट्रीब्यूट कर सकता हूँ ताकि इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ हो, और साथ में ये कि स्टेबल वर्क लाइफ बैलेंस भी प्रोवाइड करता है पब्लिक सेक्टर। और HRL के बारे में मैम हाँ आपने ये जो, तुमने ये बोला था कि अच्छे से वर्क लाइफ बैलेंस और ये सब, यस सैलरी भी अच्छी है यस और ये सब बोला यस था ना, बट इसमें आप वो भी बोलो कि आपको स्क्रैच से सब कुछ सुन सीखने को मिलेगा, मतलब हाँ जो चीजें मैम, IOCL वगैरह में वो नहीं। वेबिनार उन लोगों ने किया था ना, तो 10 तारीख वेबिनार हुआ था HRL का, इंट्रोडक्शन में हाँ उन लोगों ने बताया भी था कि हम मतलब रिक्रूट इसलिए कर रहे हैं, आपके पास एक चांस है कि अभी मैकेनिकल कंप्लीशन हुआ नहीं है, तो आप बहुत कुछ सीख सकते हैं वहां पे आके।
कि एक बार जब इंडस्ट्री बन जाती है तो सब ऑटोनोमस हो जाता है, हाँ, तो उसके बाद आप उनको स्क्रैच से नहीं सीख, आपको नहीं पता लगता हाँ वो स्टैब्लिश कैसे हुई है। ठीक यस यस मैम, है, एस्टेब्लिशमेंट का सीखने का ज्यादा यहाँ पे मौका हाँ, तो स्टैब्लिशमेंट आपका है। जैसे पूरा स्क्रैच से डिस्टिलेशन टावर सीखोगे। है या फिर कोई भी रिफाइनरी का कोई यूनिट है, तो उसको एकदम बेसिक से हम सीख सकते हैं कि कैसे बनता हाँ, है और कि कैसे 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 डेवलप हो रहा है, किस स्टेजेस में जा रहा है। सो बनने ऑल का, तो बस स्टेजेस, मशीनें ऑन ऑफ करनी होती है। वो ऐसे ही बोल रहे थे कि मशीनें ऑन ऑफ करनी होंगी बस तुमको, अगर मैकेनिकल हाँ, कंप्लीशन एग्जैक्टली स्टार्ट हो जाए। लेकिन अभी स्क्रैच से सीख सकते हैं कि कैसे क्या फंक्शन होता है। एंड यू शुड नो, अगर हम दो रिफाइनरीज को कंपेयर करना चाहें, ठीक यस है, मैम, तो वो कैसे, IOCL एंड HPCL को कंपेयर कर लो, ठीक है। तो यस अगर वो कंपैरिजन पूछेंगे कौन सी किस चीज, अगर आपको बोला जाए HPCL और IOCL में किसी में जाना है, तो किस में जाना चाहोगे, ठीक है, अगर इस तरह के आई हैव क्वेश्चंस गॉट हम। बोथ अपॉर्चुनिटीज, सो मैम मतलब मैं IOCL में जाना चाहूंगा कि IOCL इज बिगेस्ट प्रॉफिट ग्रोइंग ऑर्गेनाइजेशन, एंड HPCL भी सब्सिडियरी ONGC का, तो IOCL तो इंडिपेंडेंट बॉडी है, इसलिए अभी और अच्छे हाँ, से इसको ठीक है, थोड़ी तैयार और कर लो। अच्छे से कंपैरिजन, एंड दिस इज वन HPCL, IOCL एक है, BPCL, HPCL, मतलब यस मैम, आपस में सबके बारे में, आपको रिफाइनरीज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है, ओके, बाय। यस।